او په دغه جاسوسانو کې چې زه تاسو ته نوم واخلم عوامیر دغه جاسوسان خپلو زمونو ته سپارښتنه وکوله ورته ویلې چې خو ما ډېر ناوخته دی خو دغه جاسوسانو ته مې کلي دا د سواد پولیټیکل سرزاده عبدالقیوم و او بل عبداللطیف خان و او شیرین بل خان و خو دا امیر ته ډېر نږدې و کله چې دی دا اسناد امضا نه کړ نو عبداللطیف خان چې سرزاده عبداللطیف خان چې د سوات و او دا د انګریزانو جاسوس و چې امیر سره نږدېوالی خوده ده دغه سند امضا کړ انګریزانو ولیده او ده غوښته چې او ده داسې وویلې چې زه د امیر عبدالرحمن خان استاز یم وروسته چې امیر عبدالرحمن خان خبر شو نو انګریزانو ته وویل چې هغه یې ما استاز نه ده نو بیا یې خپلو زمونو ته حبیب الله خان او نصرالله خان ته وویلې چې دا سړی مې که پیدا کړه له لاسه زه به یې قبلې به اجازه وګوري خو کله چې عبداللطیف دوی ته په لاس ورغی وي عبداللطیف یې چې سنګساره و اول ګزار وی امیر حبیب الله خان ته وکړ نو بیا بیرته بیا دی په هماغه اساس له منځه لاړ نو دا کرښه یا دغه لاسلیک شوې نه ده او نړیوال حکومت افغانستان کے جو ہسٹورین ہیں شہ سوار سنگروال نے جو یہ دعویٰ کیا تھا کہ صاحبزادہ عبداللطیف خوستی کو اس لیے سنگسار کیا گیا کہ اس نے ڈیورین لائن پر دستخط کیے تھے بادشاہ کی خواہش کے برعکس تو یہ ظاہر ہے یہ بیان جو ہے یہ بالکل غیر حقیقی ہے اور یہ بالکل جھوٹ پر مبنی ہے کوئی بھی ایک ہسٹوریکل ایویڈنٹس یہ شہ سوار سنگر وال صاحب پیش نہیں کر سکتے کیونکہ تاریخ دان وہ ہوتا ہے جو اپنے بیان میں ایک دلیل پیش کرتا ہے تاریخی دستاویز پیش کرتا ہے کوئی لیکن منہ اٹھا کے کوئی بات کہہ دینا اس کو تاریخ کا حصہ ماننا یہ ظاہر ہے کہ یہ اس کو کیا کہا جا سکتا ہے جہالت ہی کہی جا سکتی ہے تو اسی طرح بہرحال جو پچھلی ویڈیو تھی جس میں میں نے یہ وضاحت کی تھی کہ جناب صاحبزادہ عبداللطیف کو اس وجہ سے سنسار کیا گیا تھا کہ وہ قادیانی مذہب اس نے اختیار کیا تھا قادیانیت کی تبلیغ کرتا تھا اور وہ مولویوں نے وہاں پر بادشاہ کو جو حالانکہ صاحبزادہ عبداللطیف بادشاہ کا استاد تھا اس کا اتالیق تھا سارا کچھ بہرحال اور بڑا با اثر آدمی تھا یہ میں نے جو ہے اس کے گزشتہ ویڈیو میں بیان کیا تھا مختصر حوالہ دیا تھا اس کا تو یہ اس میں جو لاسٹ ویڈیو تھی اس میں میں نے بائی مسٹیک جو ایڈ کرنا تھا کہ صاحبزادہ عبداللطیف کا نواسا جو ہے اس کی ویڈیو کلپ بھی میں نے وہ میں پیش نہیں کر سکا اس لیے کافی لوگوں نے مجھے کہا کہ وہ جو ہے مسنگ ہے لنک آپ جو ہے اس کو آپ نے کہا تھا کہ ویڈیو میں لیکن وہ تو ویڈیو میں ہے نہیں لیکن میں اس بار لاسٹ ٹائم تو غلطی ہو گئی میں اس کو ایڈ کرنا بھول گیا تھکا ہوا تھا بہرحال ابھی میں اس میں وہ جو نواسا ہے صاحبزادہ عبداللطیف کا اس کا خود بیان جو ہے دیتا یہاں اس بار یاد سے لگا دوں گا کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ میں نے اپنی طرح سے کوئی بات کی ہے تو وہی چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیے کسی واقعے کی جو ہے تصدیق وہ کتابوں سے تو ہوتی ہے لیکن اس کے لیے تحقیق کے ذرائع اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ درکار ہوتی ہیں کسی جگہ پر یہ پہلی بار ہے کہ کسی افغان ہسٹورین کے منہ سے یہ بات سنی کہ صاحبزادہ عبداللطیف کو اس لیے پھانسی دی گئی یا سنسار کیا گیا کہ اس نے ڈیورین لائن پر بادشاہ کی مرضی کے خلاف سائن کیے تھے
तो ये बिल्कुल गुमराहकुन उसका स्टेटमेंट है, और मैंने तो काफ़ी लिंक्स भी उनको भेजे हैं। अगर इसमें मैंने कोई गलत बयानी की है तो शहसवार आए अपना जो है अपना मौका पेश करें। तो इसी तरह से मैं एक और किताब का हवाला यहाँ देना चाह रहा हूँ, वो ये है कि एक जो अब्दुर्रहमान खान के ज़माने में एक अंग्रेज़ जो था वो वहाँ गया था अफ़गानिस्तान के अंदर, दरबार से मुतल्लका था और ये अंग्रेज़ एडवाइज़र था बादशाह अमीर हबीबुल्लाह खान का, और इसने एक किताब लिखी हुई है अंग्रेज़ी में, क्योंकि अंग्रेज़ी किताबों के हवाले को जो है सारे लोग मनोयन तस्लीम कर लेते हैं। लिहाजा मैंने लास्ट टाइम जो कादियानी मजल्ला या कादियानी रेफरेंसेस दिए थे उसमें तो लोग कह सकते हैं कि जी ये तो ऐसे ही है, ये है वो है, लेकिन ये 100 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इस किताब को लिखे हुए, और इस किताब का नाम है अंडर द एब्सोल्यूट अमीर। ये किसी फ्रैंक नामी अंग्रेज़ ने लिखी थी जो अफ़गानिस्तान में काफ़ी अरसा रहा, और ये उसी पीरियड के दौरान रहा जिस पीरियड में ये सारा वाक़यात हुए, यानी अमीर हबीबुल्ला खान बादशाह बना और उससे पहले उसका वालद जो था अब्दुर्रहमान उसकी डेथ हुई। इसने बड़ी डिटेल से ये किताब लिखी हुई है। तो अब शहसवार साहब जो हैं वो उस किताब को भी चैलेंज कर सकते हैं और अपना कोई हवाला पेश कर सकते हैं। बाकी कादियानी हिस्टोरियन, कादियानी जो भी उनके ज़राए अब्लाग हैं, उनकी कुतब हैं, उनकी तारीख़ अहमदियत है, उनका बहुत सारे रसाइल हैं, अलफजल, और ये सब के सब जो 1930 की दहाई के 20 की दहाई के से लेकर 2023 तक जो है उन्होंने हमेशा साहबजादा अब्दुल लतीफ़ को कादियानियत का पहला शहीद लिखा है। वो शहीद कहते हैं लेकिन अगरचे वो शहीद नहीं था तो जाहिर है कि वो तो कादियानी था, और कादियानी जो है वो दायरा इस्लाम से खारिज हैं। शहीद जब आप कहते हैं तो उसके लिए अहले ईमान होना ज़रूरी है। तो ये आप सुन सकते हैं कि ये जनाब साहबजादा अब्दुल लतीफ़ का जो जो नवासा है वो खुद बयान कर रहा है कि उसके नाने को जो है कैसे मारा गया वहाँ पर, और वो कादियानी होने की वजह से, ना के ड्यूरी लाइन पे दस्तखत करने की वजह से मारा गया था। نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب صدر امیر قوم حضرت امیر اور میرے معزز بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم میرے مضمون کا عنوان ہے صاحبزادہ عبدالطیف شہید کے بارے میں میں اسی خاندان سے تعلق رکھتا ہوں اس کے متعلق اپنے خیالات کا اظہار آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں چونکہ 14 جولائی سن 1903 ایسا دن ہے जिस दिन हमारे बुजुर्ग अब्दुल लतीफ ने अहमदियत के खातिर अपनी जान का नजराना पेश किया, उस अजीम शान की शहादत के तकरीबन 107 साल हुए आज हम सब अहमदी भाई इसका तकरीब मना रहे हैं,
ये हमारे लिए फ़र्ज़ का मकाम है कि अहमद योगी भी ऐसे लोग गुजर चुके हैं कि अल्लाह ताला की खुशनूदी के खातिर उसने सब कुछ कुर्बान किया और पसमंदगान को बशर राह का काम छोड़ा। इस ज़माने में अगरचे आसमान के नीचे तरह तरह के जुल्म हो रहे हैं, मगर जिस जुल्म का अभी बयान करूँगा वो ऐसा दर्दनाक हादसा है कि दिल को हिला देता है और बदन पर लर्जा तारी हो जाता है। क्योंकि हमारे नानी साहिबा जो शहीद मरहूम की बहन थी, हमारे वालिद साहब उसके भांजे थे, उनकी ज़बानी और कुछ और लोगों के हालात बयान करने से मैं आप लोगों के सामने उसकी ज़िंदगी का मुख्तसर इजहार करूँगा। शहजादा अब्दुल लतीफ शहीद का वालिद का नाम शहजादा मोहम्मद शरीफ था। शहीद के दो भाई थे, मोहम्मद हनीफ और अब्दुल अजीज, जिनकी औलाद बाकी नहीं रही। उनके दो भाई भी और थे। सिर्फ शहजादा साहब को अल्लाह ताला ने 5 बेटों से नवाजा, जो महज़ अल्लाह ताला का फजल और हज़रत मसीह माऊद के दामन से वाबस्तगी का नतीजा था। जब आप सने शऊर को पहुँचे तो तालीम हासिल के लिए के शौक में आप सहारनपुर, दिल्ली, पेशावर, दोबंद और दीगर मकामात का सफ़र इख्तियार किया। तकरीबन 13 साल दीनी तालीम हासिल की। आपको कुरान करीम और हदीस और फिक्का पर पूरा अबूर था, खासकर आपको अरबी, फारसी और पश्तो में कमाल हासिल था। दरस तदरीस के सिलसिले में लोग दूर दूर दराज से आते थे, आपसे रूहानी इलम हासिल किया करते थे। अलावा अजी काम और क्याम का इंतज़ाम अपनी ज़ाती खर्च से करते थे। खोस्त में उसकी लाखों कनाल जमीन थी, वो बड़ा रिश्त था, बड़ी ज़बरदस्त जमीन थी, लाखों कनाल उसकी अपनी जगह सरदरस है, जिसकी आमदनी गुरबा बेवा मस्जिद के तलबा इलम पर खर्च हुआ करती थी। मखलूक़ खुदा से इन्हें बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी, हर एक से बिला तफरीक और शफकत से पेश आते थे। साहबजादा साहेब शहीद बड़े पाए के आलम, फाजिल, साहेब कशफ और करामात के बुजुर्ग थे। अफगानिस्तान में अपने इल्म और तकवे की वजह से वलीउल्लाह माने जाते थे। वहाँ उनके हजारों अकीदतमंद और शागिर्द पैदा हुए। अमीर अब्दुलरहमान शाह काबुल की नज़र में साहबजादा साहेब एक बरगुजीदा आलम और तमाम उलमाए अफगानिस्तान का सरदार का मकाम हासिल था। उस वक्त जो है वो अमीर अब्दुलरहमान ने था। अहमदियत का शर्त, अल्लाह ताला जब किसी अपनी रहमत और फजल से नवाजने का इरादा करे, तो इसकी रहनुमाई के लिए गैर मुतवक्के तौर पर मौके फराहम करता है। हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की गुलामी का शर्त अदा करने के लिए अल्लाह ताला ने आपके लिए लेवरेज लाइन की हदबंदी का मौका पैदा किया था। हिंदुस्तान में बरतानवी हुक्मरान और अफगानिस्तान के दरमियान हदबंदी का वाकया 1893 में पेश आया। चूँकि हदबंदी एक अंग्रेज नुमाइंदा वाटर्स ड्रेवन जेर निगरानी अमल में आई और अंग्रेज़ों की तरफ से डेविड जो वफद के सरबराह और साथ अंग्रेज और हिंदुस्तानी अफसर और ख़ासकर साहबजादा अब्दुल करीम साहब शामिल थे, अफगानिस्तान की तरफ से आने वाले कमीशन के सरबराह सर फहरिस्त गवर्नर सरदार शेख और साहबजादा अब्दुल लतीफ़ साहब लोग साहबजादा अब्दुल लतीफ़ थे। साहबजादा अब्दुल लतीफ़ साहब बहुत सारे लोग शामिल थे। एवरेज लाइन की तस्वीर मेरे पास है, तो इन इश्तहारात का हरगिज़ ऐसा असर न होगा जैसा कि इन शहीद के खून का असर हुआ, जो काबुल की सरजमीन पर ये खून थोड़े ही अरसे में बहुत कुछ करेगा। काजान वापसी पर जब वो फौज की सरजमीन में दाखिल हुए तो अपने आबाई गांव सहदार आ रहे थे। तमाम फौज के तमाम अकवाम के लोग उनके खुशामदीद कहने के लिए निकले हुए थे। मेरे वालिद साहब जो उनके भांजे थे उसने कहा,
हमें बताया कि फौज के लोगों के साथ मैं भी बाहर निकला। सरदार साहब पहुँच कर पहले पहल आकर मेरे सिर पर हाथ फेरा और मेरी मुझे एक मोटा सा अनार दे दिया, जेब से निकालकर मुझे दिया। जब अपने गांव सैदगा पहुँचे तो दूर दूर से मुख्तलिफ़ अकवाम के लोग उसके हज मुबारकी के लिए आया करते थे, लेकिन उस खुदाई शख्स ने किसी चीज़ की परवाह न की और साफ बताया कि मैं हज नहीं गया हूँ। मुझे पहले का जान जाना पड़ा ताकि मैं मसीह महूद अलैहिस्सलाम से मिलूँ, जिसका मुझे इंतज़ार था। वो कुछ इंतज़ार था। लेकिन जिसका मुझे इंतजार, और चूंकि मुझे इल्हाम हुआ और उनकी किताब के मुताले से मालूम हुआ था उनके मुलाकातों और मजलसों ने मुझे गर्मिला कर दिया और मैं सब कुछ भूल गया, और इस दौरान मुझसे हट के आयाम निकल गए, लिहाजा मैं जाने से काबिल हूँ। अलबत्ता हजरत साहब की बैठ की और इलाके में अहमदियत की तब्दील शुरू की, जिसकी वजह से बहुत सारे फौज के लोग, खासकर जो नज़दीक के इलाके के लोग थे, तनाए कौम के लोग ज़्यादा अहमदी होने शुरू हुए। इसी असना में नसरुल्लाह खान जो अमीर काबुल हबीबुल्लाह के छोटे भाई थे, साहबजादा साहब के सख्त मुखालिफ थे, उनको मालूम हुआ कि वो बेजाई हुआ है और उसने बाकायदा इलाके में तब्दील का काम शुरू किया है। मौके से फायदा उठाते हुए काबुल के सारे बड़े बड़े उलमा को इकट्ठा किया और उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया कि ये आदमी का जानी हो चुका है और मुल्क में बेदीनी पैदा हुआ है, मेरे काबुल को चाहिए कि इसके खिलाफ और एक्शन लें वरना हालात बहुत ख़राब हो जाएंगे। अमीर काबुल हबीबुल्लाह के दिल में साहबजादा साहब की बड़ी कदर थी, उनको बड़ा आलिम बुजुर्ग इंसान समझता था, लेकिन उलमा और भाई की वजह से वो मजबूर था। लिहाजा उसने साहबजादा साहब को तब्लीग करने और हजरत साहब वसीम महूद मनाने से मना करने की कोशिश की, लेकिन साहबजादा साहब हजरत साहब की हकीकत से कब इनकार कर सकता था। कई बार उसको मौका दिया गया कि वो इस चीज़ से बाज आए, लेकिन वो अपने तब्लीग मिशन आगे बढ़ाता गया। लिहाजा अमीर काबुल मजबूर हुआ कि साहबजादा साहब को गिरफ्तार किया। हमारी नानी साहिबा पर जो शहीद महमूद की बहन थी, वो हमें बता रही थी कि साहबजादा साहब की गिरफ्तारी के दिन जहर की नमाज के बाद मेरे भाई साहबजादा साहब मेरे साथ बैठे और चाय पी रहे थे। भाई आहिस्ता आहिस्ता मेरे नज़दीक आ रहे थे, यहाँ तक कि उसने अपनी रांग मेरे रांग के ऊपर रख दी। मैं हैरान हुई कि भाई साहब को आज क्या हुआ, पहले तो फिर ऐसा नहीं किया, फिर वो बोले बहन आज मुझे अच्छी तरह देख ले, ये मेरी और तुम्हारी आखिरी मुलाकात है, मुझे ऐसा समझो कि भाई कफन में रखा हुआ है और लोग उसका जनाजा उठा रहे हैं। फौजी दस्ता जो मेरी गिरफ्तारी के लिए आ रहा है उनकी सात हथकड़ियाँ हैं, मैं उनकी आवाज़ सुन रहा हूँ। साहबजादा साहब को कहा, अच्छा मैं हैरान रह गई कि भाई साहब आज क्या कह रहे हैं। लिहाजा असर के वक्त वो मेहमान खाने में बैठा हुआ था कि फौज का दस्ता आया और साहबजादा साहब को कहा कि अमीर काबुल ने आपको बुलवाया है, आपको हमारे साथ जाना होगा, घर की जाने की इजाज़त मांगी लेकिन इजाज़त नहीं मिली। अपने बड़े बेटे को कहा कि घर से मेरे कुरान शरीफ और मेरी सोटी ले आए, फिर उसके घर जाने का नसीब न हुआ, फिर वो घर नहीं गया और उनके साथ रवाना हुआ। जब साहबजादा साहब को काबुल पहुँचाया गया तो अमीर काबुल ने उसको अपने साथ किले में रख लिया ताकि वक्तन फवक्तन शाह उनसे मिलता रहे और किसी तरह भी हो कि साहबजादा साहब अपने किले से मुनहरिफ किया जाए। उसको बाकायदे बादशाह तक उसकी हमदर्दी थी, उसके साथ उस पर बहुत बहुत प्यारा था उसको, लेकिन लोगों से वो जो है खायब था, अपने भाई से खायब था, तो उसको कहता था कि ऐसा हो जाए कि ये कहिए अपने अकीदे से मुनहरिफ हो जाए ताकि उसकी रिहाई मिल जाए, क्योंकि बादशाह का दिल उसके लिए बहुत इज्जत थी और बार बार उसे दरियाफ्त करता था कि इस चीज़ को छोड़े, लेकिन उसने कहा मैं मसीह महूद से इनकार नहीं कर सकता, वो शख्स बरहक है, इस मामले में जान देने की गुरेज नहीं करूँगा।
अलबत्ता एक बात है कि मुखालिफ उलमा को इकट्ठा करके मेरे साथ बहस कर ली, अगर मुझे झूठा साबित किया तो जो सजा आपको मंजूर है वो मुझे दे दी। अमीर काबुल ने इस बात को बड़ी पसंद की और सारे मोड़े को इकट्ठा करके एक से बहस कराने को कहा। बहस चूंकि तहरीरी थी लिहाजा 7-8 घंटे तक जारी रही। क्योंकि बहस में ऊँट का मुकाबला न कर सके, आखिरी वक्त में मोड़ों ने कुफर का ठपका लगाया और शहजादा साहब ने मजीद उससे मजीद पूछा गया कि मसीह महमूद ही का जानी शख्स है तो फिर तुम ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहते हो। उसने बड़ी इस्तेकामत से जवाब दिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पुरानी अहकाम के मुताबिक फौत हो चुका है। ये सुनकर मौलवी लोग देश में आ गए और कहा ये वाकई हो, ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा समझते हैं तो ये वाकई काफिर है। फतवा तैयार करके अमीर काबुल की खिदमत में भेजा गया और मुबाहसे कागजात अमीर खिदमत में अमदन न भेजे गए और न आवाम पर इस मजमून को जाहिर किया गया। चूँकि मौली जैब शहजादा साहब के दलाइल के लिए का कोई जवाब न दे सके, उनके दलाइल का उनके पास कोई जवाब नहीं था, सब खुफिया रह गया, लिहाजा सब कुछ खुफिया रखा। शहजादा साहब पर कुफर का कुफर लगाया। अमीर ने दोबारा तवज्जो के लिए कहा और तोबे की हालत में बहुत उम्मीदें दिलाई और वादा माफ किया, मगर शहजादा साहब ने बड़े जोर से इनकार किया और ये उम्मीद मुझसे मत रखो कि सच्चाई से तोबा करो, मैं फैसला कर चुका हूँ खुदा की राह में जान देने के लिए तैयार हूँ। और साथ ये भी कह दिया अगर तुम लोग मुझे कत्ल करोगे तो 6-7 दिन के बाद मैं 7वें दिन जिंदा हो जाऊँगा। याद रहे कि औलियाउल्लाह और अब्दाल जो खुदा की राह में शहीद किए जाते हैं वो 6 दिन के बाद जिंदा किए जाते हैं, जैसे कि अल्लाह तआला फरमाता है यानी तुम इनको मुर्दे ख्याल मत करो जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाते हैं वो जिंदा है। जब अमीर काबुल सरदार साहब से नाउमीद हुआ और काजी ने बड़े कागज पर फतवा लिखा तो साहबजादे के गले में इसे डाल दिया और हुक्म दिया कि उनको बड़ी भारी हथकड़ियाँ और भेड़िया के साथ मक्तलगाह ले जाया जाए, संसार करने की जगह पहुँचाया जाए। जब मक्तलगाह ले जाया गया तो साहबजादा साहब को कमर तक जिंदा गाड़ दिया, कमर तक उसको जिंदा गाड़ दिया। फिर अमीर काबुल इसके पास गया कि अब भी अगर काजानी से जो मसीह माऊद दावा करने से इनकार करते हो तो तुम्हारी आखिरी वक्त तुम्हें रिहाई और तुम्हें इज्जत के तौर से रिहाई मिल सकती है, अपनी जान आयाल अतफाल पर रहम कर। साहबजादा साहब ने जवाब दिया नाऊज़ु बिल्लाह मैं सच्चाई से इनकार करूँ, ये थी इसके कामिल यकीन और खुदा पर भरोसा, किस चीज़ की परवाह नहीं करते। तब मेरे काबुल ने काजी को हुक्म दिया और काजी ने जो है उस पर पत्थर मारा, पहले जो है उस पर पत्थर मारे और काफ़ी आप बादशाह वक्त हैं क्योंकि काजी ने फतवा सादर किया था, लिहाजा शहादत करने के वक्त साहबजादा ने ये आयत पढ़ी अंत वली फिर दुनिया वाल आकर वतफन वतफानी मुस्लिम अरहकनी बिस्वाले, ऐ मेरे खुदा तू दुनिया और आखिरत में मेरा मुतवली है, मुझे इस्लाम पर वफा दे और अपने नेक बंदों के साथ मुझे मिला दे। पहला पत्र काजी ने मारा, उसके बाद अमीर काबुल और बहुत सारे पत्र लोगों ने मारे, एक अंबार उस पर लग गया। ये जुल्म ये संसार करना 14 जुलाई 1903 को हुकूम में आया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। साहबजादा साहब की को बड़ी बेरहमी के साथ शहीद किया गया। ये एक बहुत बड़ा अजीम सानहा और नाकाबिल बर्दाश्त सदमा था जो इंसानी जिंदगी को इसको कभी फरामोश नहीं कर सकता। उसकी लाश मुबारक मुतवातिर 40 दिन तक पत्रों में पड़ी रही जहाँ उसको संस्कार किया गया। 40 दिन के बाद उनके शागिर्द अहमद नूर और चंद पूरी दोनों ने मिलकर रात के वक्त उसकी लाश निकालकर काबुल से लाकर हवाई पाकिस्तान सरकार देकर निकालने वालों का बयान है कि जब हम साहबजादा साहब को पत्रों से निकाल रहे थे तो कस्तूरी की तरह उनकी बदन से मुबारक से खुशबू आ रही थी।
शहीद के मुकद्दस खून की बरकत है कि अहमदियत का नन्हा सा पौधा तेज उतुंग तूफान और खौफनाक आंधियों के बावजूद अब सदे बहार दरख्त बन चुका है और उसकी शाखें यूरोप से अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तक और पूरी शान से फैल चुकी और फर्जंदान अहमदियत कमार फिदायत और भी जिगरी से हजरत शहीद की परचम को लहराते हुए हर बड़े आजम, हर कौम और हर मुल्क में अपनी जान और माल और इज्जत व आबरू का नजारा पेश कर रहे हैं। शायद ने इस मौके पर कितनी जबरदस्त अजहार से अल्लाह साहब के बारे में बयान किया, आशिकों का शौक कुर्बानी तो दे, खून की इस राह में अर्जारी तो दे, है अकेला कुफर से जोर आजमा, अहमदी की रूह ईमानी तो दे। शहीद ने दिन की खातिर एक अजीम कुर्बानी देकर उसकी याद रहती तक कायम रहेगी। साहबजादा साहब काबिल नहीं, बुलंद पायदान थे और अमीर अब्दुर्रहमान जो कि हबीबुल्लाह मेरे काबिल के वालिद थे, उस सल्तनत ने बड़ा अहम मकाम दिया था और ख़ास ख़ास बातों में अमीर काबिल उनसे मशवरा लिया लेता था। खोज के इलाके में साहबजादा साहब बहुत बड़े रईस शुमार किया जाता, शहादत के वक्त उसकी तकरीबन लाखों कनार जमीन थी, अलावा अजीब चार बीवियाँ, उस वक्त उसकी चार बीवियाँ थी, 6-7 बच्चे और बेटियाँ थी। इतनी सारी इज्जत, शान शौकत, अपनी इतनी बड़ी जागीरें और बाल बच्चे और सारे खानदान को सबको अल्लाह की राह में उसने कुर्बान कर दिया। ये वही जज्बा था जो हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अहमदियों को वर्ष में दिया कि हम दीन को दुनिया पर मुकदम करें। लिहाजा उसी ही रास्ते को उसने अपना दिया, शहादतना सदमा और वाख्या दुख के साथ फरमाया, आए काबिल की सरजमीन तू देख रही कि ये खून कैसे कैसे पल जाएगा, ये खून कभी जाया नहीं जाएगा, क्योंकि ये खून बड़ी बेरहमी के साथ चल गया और आसमान के नीचे ऐसे खून की इस जमाने में नजीर नहीं मिलेगी। आए काबिल की सरजमीन तू गवाह है, तेरे पर जुर्म का इरतकाब किया गया, ऐ बदकिस्मत सरजमीन काबिल तू खुदा की नजर से गिर गई, तो हमेशा के लिए करार नहीं पाया। वही हुआ जो हजरत साहब ने बदवा की थी और सरदार साहब की शहादत के बाद काबिल में सख्त हैजे की बीमारी कूद पड़ी और बड़े वीराने उसके शिकार हो गए। नसरुल्लाह खान हकीकी बाजा मीर अबीदुल्ला जो खुनरेजी का असल सबब था, उसके घर में हैजा फूटा और उसकी बीवी और बच्चे बहुत हो गए और काबिल में 400 के करीब रोजाना मरते थे लोग। अमीर काबिल हबीबुल्ला और उनके भाई नसरुल्लाह के खानदान के लोग कुछ हैजे के शिकार हुए और कुछ मरे और कुछ जेलों में मारे गए। इसी तरह अल्लाह तआला ने उनके खानदान से सुल्तनत छीन ली, उन लोगों से सुल्तनत चली गई और काबिल की सुल्तनत पर नाद शाह है उसके हाथ चले गए। ये गडरिया थे गरीब अब्दुर्रहमान और सरदार साहब की शहादत और मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बद्दुआ का असर है कि अभी तक सरजमीन अफगानिस्तान ने करार नहीं पा सकी और नाता तो इन इश्तहार का हर किस ऐसा असर न होगा जैसा कि इन शहीद के खून का असर हुआ जो काबिल की सरजमीन पर ये खून थोड़े ही अरसे में बहुत का जान। वापसी पर जब वो खोज की सरजमीन में दाखिल हुए तो अपने आबाई गांव सहदार आ रहे थे, तमाम खोज के तमाम अकवाम के लोग उनके खुशामदीद कहने के लिए निकले हुए थे। मेरे वालिद साहब जो उनके भांजे थे उसने हमें बताया कि खोज के लोगों के साथ मैं भी बाहर निकला, सहदार साहब पहुँच कर पहले पहल आकर मेरे सिर पर हाथ फेरा और फिर मुझे एक मोटा सा अनार दे दिया, जेब से निकालकर मुझे दिया। जब अपने गांव सहदगा पहुंचे तो दूर दूर से मुख्तलिफ अकवाम के लोग उसके हज मुबारकी के लिए आया करते थे, लेकिन उस खुदाई शख्स ने किसी चीज़ की परवाह की और साफ बताया कि मैं हज नहीं गया हूँ।
मुझे पहले का जान जाना पड़ा ताकि मैं मसीह महूद अलैहिस्सलाम से मिलूं। जिसका मुझे इंतज़ार था वो कुछ इंतज़ार इंतज़ार था। लेकिन जिसका मुझे इंतज़ार और चूंकि मुझे इल्हाम और उनकी किताब के मुताले से मालूम होता उनके मुलाकातों और मजलसों ने मुझे गर्विदा कर दिया और मैं सब कुछ भूल गया और इस दौरान मुझसे हट के आयाम निकल गए, लिहाजा मैं जान से काबिल अलबत्ता असद साहब की पैज की और इलाके में अहमदियत की तबलीग शुरू की, जिसकी वजह से बहुत सारे फौज के लोग खासकर जो नज़दीक के इलाके के लोग थे तनाए कौम के लोग ज़्यादा अहमदी होने शुरू हुए। इसी असना में नसरुल्लाह खान जो अमीर काबुल हबीबुल्लाह के छोटे भाई थे साहबजादा साहब के सख्त मुखालिफ थे, उनको मालूम हुआ जारी हुआ है और उसने बाकायदा इलाके में तबलीग का काम शुरू किया है। मौके से फायदा उठाते हुए काबुल के सारे बड़े बड़े उलमाओं को इकट्ठा किया और उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया कि आदमी का जारी हो चुका है और मुल्क में बेदीनी पैदा हुआ है, मेरे काबुल को चाहिए कि इसके खिलाफ और एक्शन लें वरना हालात बहुत खराब हो जाएंगे। अमीर काबुल हबीबुल्लाह के दिल में साहबजादा साहब की बड़ी कदर थी, उनको बड़ा आलिम बुजुर्ग इंसान समझता था लेकिन उलमा और भाई की वजह से वो मजबूर था, लिहाजा उसने साहबजादा साहब को तबलीग करने और हजरत साहब वसीम महूद मनाने से मना करने की कोशिश की लेकिन साहबजादा साहब हजरत साहब की हकीकत से कब इनकार कर सकता था। कई बार उसको मौका दिया गया कि वो इस चीज़ से बाज आए लेकिन वो अपने तबलीग मिशन आगे बढ़ाता गया, लिहाजा अमीर काबुल मजबूर हुआ कि साहबजादा साहब को गिरफ्तार किया। हमारी नानी साहिबा जो शहीद मरहूम की बहन थी वो हमें बता रही थी कि साहबजादा साहब की गिरफ्तारी के दिन जहर की नमाज के बाद मेरे भाई साहबजादा साहब मेरे साथ बैठे और चाय पी रहे थे। भाई आहिस्ता आहिस्ता मेरे नज़दीक आ रहे थे, यहाँ तक कि उसने अपनी रान मेरे रान के ऊपर रखी। मैं हैरान हुई कि भाई साहब को आज क्या हुआ, पहले तो फिर ऐसा नहीं किया, फिर वो बोले बहन आज मैं अच्छी तरह आज मुझे अच्छी तरह देख ले, ये मेरी और तुम्हारी आखिरी मुलाकात है, मुझे ऐसा समझो कि भाई कफन में रखा हुआ है और लोग उसका जनाजा उठा रहे हैं। फौजी दस्ता जो मेरी गिरफ्तारी के लिए आ रहा है उनकी सात हाथ कड़ियाँ हैं, मैं उनकी आवाज़ सुन रहा हूँ। साहबजादा साहब को कहा अच्छा मैं हैरान रह गई कि भाई साहब आज क्या कह रहे हैं। लिहाजा असर के वक्त वो मेहमान खाने में बैठा हुआ था कि फौज का दस्ता आया और साहबजादा साहब को कहा कि अमीर काबुल ने आपको बुलवाया है, आपको हमारे साथ जाना होगा, घर की जाने की इजाज़त मांगी लेकिन इजाज़त नहीं मिली। अपने बड़े बेटे को कहा कि घर से मेरे कुरान शरीफ और मेरी सोटी ले आए, फिर उसके घर जाने का नसीब न हुआ, फिर वो घर नहीं गया और उनके साथ रवाना हुआ। जब साहबजादा साहब को काबुल को उठाया गया तो अमीर काबुल ने उसको अपने साथ किले में रख दिया ताकि वक्तन फवक्तन शाह उनसे मिलता रहे और किसी तरह भी हो कि साहबजादा साहब अपने किले से मुनहरिफ किया जाए। उसको बाकायदा बादशाह ने तक उसकी उनकी हमदर्दी थी, उसके साथ उस पर बहुत बहुत प्यारा था उसको, लेकिन लोगों से वो जो है खायब था, अपने भाई से खायब था, तो उसको कहता था कि ऐसा हो जाए कि ये कहीं ये अपने अकीदे से मुनहरिक हो जाए ताकि उसकी रिहाई मिल जाए, क्योंकि बादशाह का दिल उसके लिए बहुत इज्जत थी और बार बार से दरियाफ्त करता था कि इस चीज़ को छोड़े, लेकिन उसने कहा मैं मसीह महूद से इनकार नहीं कर सकता, वो शख्स बरहक है, इस मामले में जान देने की गुरेज नहीं करूँगा, अलबत्ता एक बात है कि मुखालिफ उलमा को इकट्ठा करके मेरे साथ बहस कर ली, अगर मुझे जुटा साबित किया तो जो सज़ा आपको मंजूर है वो मुझे दे दी। अमीर काबुल ने इस बात को बड़ी पसंद की और सारे मोड़े को इकट्ठा करके इससे बहस कराने को कहा। बहस चूंकि तहरीरी थी लिहाजा 7-8 घंटे तक जारी रही, क्योंकि बहस में ऊँट का मुकाबला न कर सके आखिरी वक्त मोड़ों ने कुफर का फिर लगाया और साहबजादा साहब ने मजीद उससे मजीद पूछा गया कि मसीह महूद ही
इनका जान शख्स है, तो फिर तुम ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहते हो? उसने बड़ी इस्तेकामत से जवाब दिया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पुरानी अहकाम के मुताबिक फौत हो चुका है। ये सुनकर मौलवी लोग देश में आ गए और कहा ये वाकई काफिर, ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा समझते हैं तो ये वाकई काफिर है। फतवा तैयार करके अमीर काबिल की खिदमत में भेजा गया और मुबाहसे का आगाज़ अमीर खिदमत में अमदन न भेजे गए और न आवाम पर इस मजमून को जाहिर किया गया, चूँकि मौलवी जुलैब साहबजादा साहब के दलाइल के लिए का कोई जवाब न दे सके, उनके दलाइल का उनके पास कोई जवाब नहीं था, सब खुफिया रख लिया, लिहाजा सब कुछ खुफिया रखा। साहबजादा साहब पर कुफर कर कुफर लगाया। अमीर ने दोबारा तवज्जो के लिए कहा और तोबी की हालत में बहुत उम्मीदें दिलाई और वादा माफ किया, मगर साहबजादा साहब ने बड़े जोर से इनकार किया और ये उम्मीद मुझसे मत रखो कि सच्चाई से तौबा करो, मैं फैसला कर चुका हूँ खुदा की राह में जान देने के लिए तैयार हूँ। और साथ ये भी कह दिया, अगर तुम लोग मुझे कत्ल करोगे तो 6-7 दिन के बाद मैं 7वें दिन जिंदा हो जाऊँगा। याद रहे कि औलिया-उल्लाह और अब्दाल जो खुदा की राह में शहीद किए जाते हैं वो चंद दिन के बाद जिंदा किए जाते हैं, जैसे कि अल्लाह तआला फरमाता है यानी तुम इनको मुर्दे ख्याल मत करो जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाते हैं वो जिंदा है। जब अमीर काबिल सरदार साहब से नाउमीद हुआ और काजी ने बड़े कागज पर फतवा लिखा तो साहबजादे के गले में इसे डाल दिया और हुक्म दिया कि उनको बड़ी भारी हथकड़ियाँ और भेड़िया के साथ मक्तलगाह ले जाया जाए, संसार करने की जगह पहुँचाया जाए। जब मक्तलगाह ले जाया गया तो साहबजादा साहब को कब्र तक जिंदा गाड़ दिया, कमर तक उसको जिंदा गाड़ दिया। फिर अमीर काबिल इसके पास गया कि अब भी अगर काजानी से जो मुसीबाओं दावा करने से इनकार करते हो तो तुम्हारी आखिरी वक्त तुम्हें रिहाई और तुम्हें इज्जत के तौर से रिहाई मिल सकती है, अपनी जान आयाल अतफाल पर रहम कर। साहबजादा साहब ने जवाब दिया, नाऊज़ु बिल्लाह मैं सच्चाई से इनकार करूँ, ये थी इसके कामिल यकीन और खुदा पर भरोसा, किस चीज़ की परवाह नहीं करते। तब मेरे काबिल ने काजी को हुक्म दिया और काजी ने जो है उस पर पत्थर मारा, पहले जो है उस पर पत्थर मारे और काफ़ी आप बादशाह वक्त हैं क्योंकि काजी ने फतवा सादर किया था, लिहाजा शहादत करने के वक्त साहबजादा ने ये आयत पढ़ी, अंत वलियु फिर दुनिया वर आकर वतफन वतफानी मुस्लिम और हकनी के सवाल, ऐ मेरे खुदा तू दुनिया और आखिरत में मेरा मुतवली है, मुझे इस्लाम पर वफा दे और अपने नेक बंदों के साथ मुझे मिला दे। पहला पत्र काजी ने मारा, उसके बाद अमीर काबुल और बहुत सारे पत्र लोगों ने मारे, एक अंबार उस पर लग गया। ये जुल्म ये संसार करना 14 जुलाई 1903 को हुकूम में आया, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। साहबजादा साहब की को बड़ी बेरहमी के साथ शहीद किया गया, ये बहुत बड़ा अजीम सानहा और नाकाबिले बर्दाश्त सदमा था जो इंसानी जिंदगी को इसको कभी फरामोश नहीं कर सकता। उसकी लाश मुबारक मुतवातिर 40 दिन तक पत्रों में पड़ी रही जहाँ उसको संसार किया गया। 40 दिन के बाद उनके शागिर्द अहमद नूर और चंद मुरीदों ने मिलकर रात के वक्त उसकी लाश निकालकर काबिल से लाकर हवाई कब्रिस्तान से निकालने वालों का बयान है कि जब हम साहबजादा साहब को पत्रों से निकाल रहे थे तो कस्तूरी की तरह उनके बदन से मुबारक से खुशबू आ रही थी। शहीद के मुकद्दस खून की बरकत है कि अहमदियत का नन्हा सा पौधा तेज बुतुंग तूफान और खौफनाक आंधियों के बावजूद अब सदे बहार दरख्त बन चुका है और उसकी शाखें यूरोप से अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तक और पूरी शान से फैल चुकी है और फरजंदाने अहमदियत कमाल फिदाइयत और बेजिगरी से हजरत शहीद की परचम को लहराते हुए हर बड़े आज़म हर कौम
और हर मुल्क में अपनी जान और माल और इज्जत व आबरू का नजारा पेश करें। शायर ने इस मौके पर कितनी जबरदस्त अजवा सज्जा साहब के बारे में बयान किया, आशिकों का शौक कुर्बानी तो दे, खून की इस राह में अर्जारी तो दे, है अकेला कुफर से जोर आजमा, अहमदी की रूह ईमानी तो दे। शहीद ने दिन की खातिर एक अजीम कुर्बानी देकर उसकी याद रहती दुनिया तक कायम रहेगी। साहबजादा साहब काबिल नहीं, बुलंद पाए आलिम थे और अमीर अब्दुर्रहमान जो कि हबीबुल्ला मेरे काबिल के वालिद थे, उस सल्तनत ने बड़ा अहम मकाम दिया था और ख़ास ख़ास बातों में अमीर काबिल उनसे मशवरा लिया लेता था। खोस के इलाके में साहबजादा साहब बहुत बड़े रईस शुमार किया जाता, शहादत के वक्त उसकी तकरीबन लाखों कनार जमीन थी। इलावा अजीब चार बीवियाँ, उस वक्त उसकी चार बीवियाँ थी, छः सात बच्चे और बेटियाँ थी। इतनी सारी इज्जत शान शौकत, अपनी इतनी बड़ी जागीरें और बाल बच्चे और सारे खानदान को सबको अल्लाह की राह में उसने कुर्बान कर दी। ये वही जज्बा था जो हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अहमदियों को वर्ष में दिया कि हम दीन को दुनिया पर मुकदम करें। लिहाजा उसी ही रास्ते पर उसने अपना दिया शहादतना सदमा और वाख्या दुख के साथ फरमाया, आए काबिल की सरजमीन तू देख रही कि ये खून कैसे कैसे पल आएगा, ये खून कभी जाया नहीं जाएगा, क्योंकि ये खून बड़ी बेरहमी के साथ चल गया और आसमान के नीचे ऐसे खून की इस जमाने में नजीर नहीं मिलेगी। आए काबिल की सरजमीन तू गवाह है, तेरे पर जुर्म का इर्तिकाब किया गया, ऐ बदकिस्मत सरजमीन काबिल तू खुदा की नजर से गिर गई, तो हमेशा के लिए करार नहीं पाए। वही हुआ जो हजरत साहब ने बदबा की थी और सरदार साहब की शहादत के बाद काबिल में सख्त हैजे की बीमारी कूद पड़ी और बड़े घराने उसके शिकार हो गए। नसरुल्ला खान हजी की बाई अमीर अब्दुल्ला जो खुनरेजी का असल सबब था, उसके घर में हैजा फूटा और उसकी बीवी और बच्चे बहुत हो गए और काबिल में 400 के करीब रोजाना मरते थे लोग। अमीर काबिल हबीबुल्ला और उनके भाई नसरुल्ला के खानदान के लोग कुछ हैजे के शिकार हुए और कुछ मरे और कुछ जेलों में मारे गए। इसी तरह अल्लाह तआला ने उनके खानदान से सुल्तनत छीनी, उन लोगों से सुल्तनत चली गई और काबिल की सुल्तनत पर नादर शाह जो है उसके हाथ चले गए। ये गटर थे गरीब अब्दुर्रहमान और साहबजादा साहब की शहादत और मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की बद्दुआ का असर है कि अभी तक सरजमीन अफगानिस्तान ने करार नहीं पा सकी और कत्ल किए जाते वो जिंदा है। जब अमीर काबिल साहबजादा साहब से नाउमीद हुआ और काजी ने बड़े कागज पर फतवा लिखा तो साहबजादे के गले में इसे डाल दिया और हुक्म दिया कि उनको बड़ी बारी हथकड़ियाँ और भेड़िया के साथ मक्तलगाह ले जाया जाए, संसार करने की जगह पहुँचाया जाए। जब मक्तलगाह ले जाया गया तो साहबजादा साहब को कमर तक जिंदा गाड़ दिया, कमर तक उसको जिंदा गाड़ दिया। फिर अमीर काबिल इसके पास गया कि अब भी अगर काजानी से जो मसीह मऊद दावा करने से इनकार करते हो तो तुम्हारी आखिरी वक्त तुम्हें रिहाई और तुम्हें इज्जत के तौर से रिहाई मिल सकती है, अपनी जान आयाल अतफाल पर बहम कर। साहबजादा साहब ने जवाब दिया, नऊज़ु बिल्लाह मैं सच्चाई से इनकार करूँ, ये थी इसके कामिल यकीन और खुदा पर भरोसा, किस चीज़ की परवाह नहीं करते। तब मेरे काबिल ने काजी को हुक्म दिया और काजी ने पत्थर मारा गया है जो है उस पर पत्थर मारे गए और काफ़ी आप बादशाह वक्त हैं, क्योंकि काजी ने फतवा सादर किया था लिहाजा शहादत करने के वक्त साहबजादा ने ये आयत पढ़ी, अंत वली फिर दुनिया वर आकर वतफन वतफानी मुस्लिम और हकने के सवाल है, मैंने खुदा तो दुनिया और आखिरत में मेरा मतवली है, मुझे इस्लाम पर वफा दे और अपने नेक बंदों के साथ मुझे मिला दे।
पहला पत्र काजी ने मारा, उसके बाद अमीर काबुल और बहुत सारे पत्र लोगों ने मारे, एक अंबार उस पर लग गया। ये जुल्म, ये संसार करना 14 जुलाई 1903 को रुकू में आया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। साहिबजादा साहब की वो बड़ी बेरहमी के साथ शहीद किया गया। ये बहुत बड़ा अजीम सानहा और नाकाबिले बर्दाश्त सदमा था, जो इंसानी जिंदगी को इसको कभी फरामोश नहीं कर सकता। उसकी लाश मुबारक मुतवातिर 40 दिन तक पत्रों में पड़ी रही, जहां उसको संस्कार किया गया था। 40 दिन के बाद उनकी शागिर्द अहमद नूर और चंद पूरी दोनों ने मिलकर रात के वक्त उसकी लाश निकालकर काबुल से लाकर अबाई कब्रिस्तान सरकार देकर निकालने वालों का बयान है कि जब हम सरदारा साहब को पत्र। तो जी, ये आपने सुन लिया कि ये साहबजादा अब्दुल लतीफ़ के का ग्रैंडसन है। इसकी माँ जो थी वो गालबन उसकी माँ की तरफ से ये उसका ग्रैंडसन है जो ये बयान दे रहा है, और उसमें वो बता रहा है कि वो इसलिए अफ़गानिस्तान में उसको मार दिया गया था कि वो कादियानी हो गया था, और इसलिए बादशाह जो है वो तो मारना नहीं उसको चाहता था, लेकिन क्योंकि बहुत प्रेशर था मौलवियों का तो वो इस वजह से मजबूरन उसको सज़ा देनी पड़ी। तो इसमें कहीं ये जिक्र नहीं है कि उसको ड्यूटी लाइन पे दस्तखत करने की वजह से मारा गया था। तो इसलिए ये, क्योंकि गुज़श्ता वीडियो में मैं ये क्लिप लगाना भूल गया था, तो इसलिए जो लोग कह रहे थे कि आपने कहा था कि क्लिप सुने, तो क्लिप तो है ही नहीं उसमें, तो ये मैंने अब उसमें ऐड कर दिए हैं। तो मसला फिर वही है कि झूठ इतना बोलो कि सच का गुमा हो जाए। अब हमारे यहाँ पर जिन जिन लोगों ने ये सुना कि जनाब बादशाह जो था अमीर हबीबुल्लाह खान, उसकी मर्ज़ी के बग़ैर ये मुआहदा हुआ था, उसने दस्तखत नहीं किए थे, और जिस शख्स ने दस्तखत किए थे बादशाह ने उसको सजाए मौत दे दी। ये इसका कोई दूर से कोई ताल्लुक नहीं है साहबजादा अब्दुल लतीफ़ की मौत के ऊपर। ये उसकी जो डेथ है, उसको जो संसार किया गया था वो सिर्फ इसलिए कि वो कादियानी हुआ था, और बहुत सारे उल्मा जो थे अफ़ग़ानिस्तान में वो उन्होंने बहुत ज़्यादा दबाव डाला था कि इसको सजाए मौत दो। तो ये असल वाक़या है। अब इसको ड्यूरी लाइन से मुंसलिक करना, ये एक तारीखी ख़यानत है, तारीख़ को मस्ख करना है। और देखिए, मैंने एक हवाला नहीं दिया बल्कि दूसरे हवाला भी पेश करता हूँ, ये अब आप देख लें, आपके सामने है। ये किताब तकरीबन 100 साल पहले एक अंग्रेज़ मार्टिन फ्रैंक ने लिखी थी, जो अमीर हबीबुल्ला खान और उसके वालद के ज़माने में अफ़ग़ानिस्तान एज ए ब्रिटिश एडवाइज़र टू अमीर ऑफ काबुल वो वहाँ गया हुआ था, और वहाँ जो कुछ उसने हालात देखे अफ़ग़ानिस्तान के दरबार के ख़ास तौर पर, वो उसने कलम बंद किए हुए हैं। तकरीबन 300 पेज की उसने एक किताब लिखी हुई है, एक किताब का नाम है जी अंडर द एब्सोल्यूट अमीर, ये किताब का नाम है, और उसने जो भी वाक़यात दर्ज किए हुए हैं उसमें एक वाक़या ये भी दर्ज किया हुआ है कि किस तरीके से जो है वो एक मौलवी जो था वो बड़ा बा असर मौलवी था दरबार में,
और वो वहाँ गया हज करने के लिए, और फिर वहाँ वो कादियान चला गया, और वहाँ पर उसने एक शख्स को मिला जिसने अपने नबुवत और इमाम मेहदी वगैरह होने का या ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा किया था एक वक्त में। यही उस मरजई कजाब ने कई कितने दावे की कर दिए थे। खैर, तो उसके बारे में इस किताब के सफ़ा नंबर 202 में कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, वन ऑफ द चीफ एंड मोस्ट इन्फ्लुएंशियल ऑफ द मुल्लाज, आगे लिखता है, इन द कंट्री स्टार्टेड ऑन द हज इन द बिगनिंग ऑफ दैट ईयर एंड वाइल गोइंग डाउन थ्रू इंडिया ऑन हिज वे टू सी पोर्ट वेयर ही इंटेंडेड एम्बार्किंग फॉर मदीना, ही हर्ड ऑफ ए होली मैन हु प्रीच्ड एंड द सेकेंड कमिंग ऑफ क्राइस्ट, वन हु सेड दैट ही लाइक अनदर सेंट जॉन हैड बीन सेंट ऑन टू प्रीपेयर द वे एंड मेक क्राइस्ट कमिंग नोन। द मुल्ला वेंट टू सी दिस मैन ऑफ होम मैनी एंड वंडरफुल थिंग्स वर टोल्ड बाय द नेटिव अबाउट, एंड द वर्ड्स ऑफ सेल्फ स्टाइल्ड प्रॉफिट वर सो कन्विंसिंग दैट मुल्ला वॉज कन्वर्टेड। ये बहरहाल इसको ये बता रहा है कि किस तरीके से वो हज पर जा रहा था, लेकिन बाद में फिर वो जब हिंदुस्तान आया तो उसने वो उसके मौलवी के एक आदमी के बारे में सुना कि वो उसने कोई दावा किया है, और वो उसको मिलने गया, और जब वो मिला तो वो उससे बड़ा मुतासर हुआ, उसको वो कन्विंस हो गया कि ये वाकई अपने सारे दावों में सच्चा है, और फिर वो उसके मज़हब में शामिल हो गया। तो ये असल में मिर्ज़ा गुलाम कादियानी और साहबजादा अब्दुल लतीफ़ के एक जो उनकी आपस में मीटिंग के बारे में उसने अपनी किताब में लिखा हुआ है। किताब का नाम अंडर द एब्सोल्यूट अमीर, और ये इसका सफ़ा नंबर 202 में 203 में भी है। और उसने बहुत सारी चीज़ें यहाँ लिखी हैं कि वो जो है उसको सजाए मौत इसलिए दी गई कि वो जो है कन्वर्ट हो गया था कादियानियत में। इसने कादियानियत लफ्ज़ तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन वाक्या वही है जिसके बारे में ये कादियानी दावा करते हैं कि साहबजादा अब्दुल लतीफ़ जो था वो हमारा पहला शहीद था जिसको अफगानिस्तान में सजाए मौत दी गई, उसको संस्कार किया गया, और उसकी बददुआएं जो हैं फिर सारे अफगानिस्तान में फैल गई, वहाँ हैजा या ताउन की बीमारी फैली और बहुत सारे लोग जो हैं वो मर गए, और ये जो थी वो एक बददुआ का असर था जो मौलवी जो साहबजादा अब्दुल लतीफ़ का जो खूने नाहक हुआ उसकी वजह से। और इसी किताब में ये लिखा हुआ है कि वो बादशाह वो जो मौलवी था उसने यानी जो साहबजादा अब्दुल लतीफ़ जो था उसने उसकी जो बददुआ थी वो ये थी कि जो रॉयल फैमिली और उसका भाई नसरुल्ला वो इसके बददुआ की वजह से मर जाएंगे, और वो यहाँ लिखा भी हुआ है उसने। बहरहाल मुख्तसर ये है कि कोई अगर उसने बददुआ दी थी कि बादशाह और उसका भाई वगैरह जो हैं वो मर जाएंगे, वो तो जिंदा रहे। तो रही बात जो कादियानी दावा करते हैं कि उस अफगानिस्तान में जो है वो मौलवी साहबजादा अब्दुल लतीफ़ ने मरने से पहले ये बददुआ दी कि इस यहाँ कोई बीमारियाँ आ जाएं, ये हो जाए और वो तबाह बर्बादी हो जाए। तो बात ये है कि अफगानिस्तान में उस ज़माने में हैजा और इस किस्म की बीमारियां तकरीबन साल में एक दो बार आती थी। अगर हम तारीख में देखें तो 1901 में
1891 में, 1888 में, और इसके अलावा इसी दौरान में, इन्हीं सालों के दरमियान वहाँ मुख्तलिफ औकात में, ख़ास तौर पे गर्मियों के सीज़न में, हैज़ा या ताउन वगैरह बीमारियाँ वो आ जाती थीं। तो ये कहना कि ये मौलवी की वजह से हुआ, उसकी बददुआ की वजह से, अब्दुल, ये एक गलत स्टेटमेंट है। तो वो नसरुल्ला की बीवी ज़रूर मरी थी, बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात क्या है कि उसमें तो बहुत सारे, उस वो जो वबा फैली थी, जो तकरीबन हर साल वहाँ फैलती थी, तो वो तो बेशुमार लोग हलाक हुए उसकी वजह से। तो इसी ज़माने में हिंदुस्तान में भी बहुत सारे वो क्या होते थे, बीमारी, वबाई बीमारियां फैल जाती थी, लोग मर जाते थे। अब हम ये कहें कि ये उसकी वजह से हुआ, ये यानी ये क्या कहते हैं, लॉजिकल नहीं है। या तो है ना कि सदी में एक बार ही ऐसी वबा फैली हो, वहाँ तो हर साल फैलती थी ऐसी वबा, लोग मर जाते थे। जाहिर है कोई मेडिसिन वगैरह कोई इतनी एडवांस नहीं थी, और कोई मतलब सफाई वगैरह का भी इतना ख्याल नहीं था, तो उसमें फैल जाती हैं बीमारियां। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में ऐसी बदनसीबियां होती रहती हैं। तो हत्ता कि यूरोप जब पसमांदा था, बहुत पीछे था, वहाँ उस वक्त बहुत सारी बीमारियां फैलती थी, तो लोग, लाखों, मिलियंस ऑफ लोग जो हैं वो मर जाते थे। अब ये कहना कि वो उस मौलवी की वजह से या उस साहबजादा की वजह से हुआ, ये बिल्कुल नॉनसेंस है। तो ये आगे हम देखते हैं कि ये जो भी फैक्ट्स हैं वो यही है कि ये जो साहबजादा अब्दुल लतीफ़ था, रिच आदमी था, बादशाह का मंजूर नज़र था, और जो दूसरा बादशाह बना, जो उसका शागिर्द था अमीर हबीबुल्ला खान, वो भी उसका क्लोज, उसका ट्रस्टी था, उससे मशवरे लिया करता था, उसकी रिस्पेक्ट किया करता था। और जो दस्तारबंदी थी जब वो बादशाह बना है, तो वो उसकी दस्तारबंदी भी कहते हैं कि साहबजादा अब्दुल लतीफ़ ने की थी। तो ये बहुत सारे जो खोस्त के लोग हैं वो उसके फॉलोवर थे, और वो जब कादियानी कन्वर्ट हुआ तो वो भी कादियानी कन्वर्ट हो गए, और आज भी बहुत सारे कादियानी जो हैं वो उस इलाके में, अफ़गानिस्तान, यानी जो रबुआ ऑफ अफ़गानिस्तान है वो खोस्त का इलाका है। तो जब तारीख, अफ़गानिस्तान की तारीख को जानने वाले जानते हैं कि 1903 के बाद खोस्त के लोगों ने हर वक्त जो है कोई ना कोई बगावत सेंटर के ख़िलाफ़ या काबुल के ख़िलाफ़ जारी रखी, और उसमें बहुत बड़ी वजह ये भी थी, बल्कि यही थी कि ये लोग जो हैं, क्योंकि साहबजादा अब्दुल लतीफ़ के मुरीद बहुत सारे उस इलाके में रहते थे, और जो कादियानी हो गए हुए थे, फिर वो वक्तन फवक्तन कादियानी जमात की इमा पर उनकी मदद से सेंट्रल अफ़गानिस्तान की हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो कोई ना कोई बगावत करते रहते थे। ये एक इनकी लंबी हिस्ट्री है कि खोस्त के अंदर 1903 के बाद बगावतों का सिलसिला ज़्यादा हो गया। उसकी वजह सिर्फ यही थी कि उनका एक बहुत अहम शख्स जो था वो काबुल में, इसलिए सजाए मौत दे दी गई उसको कि जो जो कादियानी हुआ था। तो इसमें हरगिज़ और हरगिज़ ड्यूरिंग लाइन के ऊपर दस्तखत का उसका, ये बिल्कुल ये एक जाली तारीख बता रहा है संगरवाल। अब इसको जो है आदमी क्या कहे कि ये अपनी कौम को ही गलत तारीख बताकर, कौम, मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये कौम से गद्दारी कर रहा है।
देखिए जी, मैंने तो कादियानियों की रसाइल, कादियानियों के किताब अहमदियत, क्या तारीख़ अहमदियत, उनके ज़राए से जो है एक दावे को मैंने जो है वो अपनी इस वीडियो में बयान कर रहा हूँ। और उसके साथ मैंने साहबजादा अब्दुल लतीफ़ के जो ग्रैंड सन है उसका रेफरेंस भी दिया है, उनकी बुक्स वगैरह के रेफरेंसेस भी दिए हैं, और उसके साथ साथ एक अंग्रेज़ की लिखी किताब जो उस वक्त अफ़ग़ानिस्तान में था उसकी जो याददाश्तें हैं उसका हवाला भी दिया है उसकी किताब का। अब इन दोनों ज़राए से यही मालूम होता है कि साहबजादा अब्दुल लतीफ़ को इसलिए सज़ा दे दी गई थी कि वो कादियानी हुआ था, मज़हब चेंज किया था उसने अपना, और मौलवियों ने वहाँ मिलकर उसके ख़िलाफ़ बादशाह के ऊपर प्रेशर डाला कि उसको सज़ाए मौत दी जाए। तो ये शहसवार संगरवाल ने किस ज़ाहिर है ना, तो इस उस ज़माने में जिसका ये वाक़या बयान हो रहा है 1903 का, ना संगरवाल इस दुनिया में था ना मैं था, तो हम ने तो सर्च के ऊपर जो है ये अपने अपने दावे पेश किए हैं। मैंने तो दो रेफरेंस दिए हैं, अब उसको ड्यूरिंग लाइन पे दस्तखत करने की वजह से मारा गया। ये शहसवार जो है उसका फर्ज बनता है कि वो एविडेंस पेश करे अपनी स्टेटमेंट का। तो फिर मजा चले ना। तो ये इसीलिए मैं कहता हूँ कि हमारे खित्ते में जो है सुनी सुनाई मनगढ़ंत बातों को तारीख का हिस्सा बनाकर तो पूरी कौम को जो है वो गुमराह किया जाता है। तो ऐसे जो है नुकसान इसका सदियों तक जारी रहता है, गलत इन्फॉर्मेशन दिए जाने का। और अफ़ग़ानिस्तान में ख़ास तौर पे पाकिस्तान के बारे में बहुत सारी ऐसी चीज़ें मशहूर कर दी गई हुई हैं जिनका ताल्लुक हकीकत से हरगिज़ नहीं है। जैसे मैं कहता हूँ कि वो हमेशा अफ़गान जो है यही बताते हैं कि पाकिस्तानियों ने हमारे ऊपर हमारे अंदर हमेशा मदालहत की, हमें मिसयूज़ किया, हमारे मुल्क को डिस्टेबलाइज़ किया सिर्फ पाकिस्तानियों की वजह से सारा कुछ। तो जबकि पाकिस्तान के बनने से पहले ही अफ़ग़ानिस्तान कोई स्टेबल या बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता नहीं था, तो वो उस वक्त भी पसमानदा था, उस वक्त भी मसाइल से, पाकिस्तान बनने के बाद भी यही सारी सूरत हाल रही। और इनकी आपस की जंगें जो टर्निंग पॉइंट ऑफ अफ़ग़ानिस्तान की तारीख के हैं उसमें पाकिस्तान का तो कोई रत्ती भर कोई इंटरफेरेंस नहीं है, बल्कि हकीकत तो यही है कि इंटरफेरेंस हमेशा से अफ़ग़ानिस्तान की तरफ से हुई है पाकिस्तान के अंदर। और ये 1970s मिड 70s में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मजबूरन फिर उसको काउंटर करने के लिए फिर अपने ज़राए से, अपने वसाइल से अफ़ग़ानिस्तान के अंदर इंटरफेरेंस शुरू की थी, क्योंकि वो मुसलसल इंटरफेयर कर रहा था सरदार दाऊद, और ये तारीख का हिस्सा है। तो ये कहना कि जनाब किसी 1980 में जब रशियन आर्मी आई है और फिर ये इंटरफेरेंस का सिलसिला शुरू हुआ, नहीं, ये बिल्कुल गलत है। 1947 से ही इंटरफेरेंस जो है अफ़ग़ानिस्तान ने 1947 अप टू मिड 70s मुसलसल इंटरफेरेंस पाकिस्तान में करते रहे हैं, जबकि पाकिस्तान ने पहली बार जो इंटरफेरेंस की है वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में की है। और उसी दौर में क्या बोलते हैं उसको, पंजशीर वैली में जो है बगावत करवाई गई थी अफ़ग़ानिस्तान के खिलाफ़,
इसी तरह से और भी चंद एक जगह के ऊपर कुछ एक्टिविटीज़ हुई थी जो जिसके दबाव की वजह से सरदार दाऊद जो है वो पाकिस्तान की तरफ मायल हुआ और फिर जो है वो बेहतर हालात होने शुरू हो गए। और ये एक बहुत मुख्तसर वक्त था जिसमें दोनों मुल्क जो है वो करीब आ सकते थे। ये बेहतर होता कि दाऊद खान भी ज़्यादा अरसा हुकूमत करता अगले 5-6 साल और जुल्फकार अली भुट्टो भी, तो यकीनन और यकीनन हमारे मुल्क दोनों मुल्क जो हैं इससे इस्तफादा करते, एक दोस्ती की तरफ रास्ता। लेकिन जैसे ही अब दाऊद ने ये पाकिस्तान की तरफ मायल हुआ है, इस्लामी दुनिया की तरफ, वहाँ खारिज ये जो खल्की परचमियों ने वहाँ इनकलाब बरपा कर दिया और उसके बाद दाऊद के बच्चे बच्चे को भी 20 लोगों को या 18 लोगों को मार दिया बेहक बेमकसद। तो फिर आगे हम चल के देखते हैं कि जैसे ही हफीजुल अमीन भी कुछ मायल हुआ था पाकिस्तान के साथ दोस्ती करने पे, और वो भी चंद एक जो थे गुलाबजई और वतनजार वगैरह और दो तीन और लोग थे, उन्होंने रशियन को कहा कि ये तो जनाब CIA का एजेंट है, ये है वो है, तो ये तबाह कर देगा, वो हो जाएगा। तो वो रशियन भी इनकी बातों में आ गए तो उन्होंने वो उसको जाके भी मार दिया। यानी इवन खल्की जो लीडरशिप थी उसमें हफीजुल अमीन ने रियलाइज़ कर लिया था कि पाकिस्तान के साथ समूह ताल्लुकात करके तो हम शायद कुछ बेनिफिट कर सकें, लेकिन उसको भी जो है अफगानिस्तान के लोगों ने ही मार दिया रशियन की मदद से। तो ये हाल हुआ है जो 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 जो, जो दाऊद और हफीजुल अमीन के साथ। तो आई मीन ये सारी चीज़ें जो हैं तारीख का हिस्सा हैं। बाकी लोग अपनी तरफ से जो बातें बताते हैं जो करते हैं उसका हदफ सिर्फ यही है कि नाचाकी जारी रहे। और मतलब जैसे मैं पहले कहता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली आज के जो अफगान मौर्रिख हैं, तारीख़दान हैं, दानश्वर हैं, ये उनकी सियासत, उनकी हुब्बुल वतनी, उनका दायरा सोच ड्यूरिन लाइन से शुरू होता है, ड्यूरिन लाइन पे ख़त्म हो जाता है बस। और बैशिंग गालियाँ वालियाँ और बदजुबानी पाकिस्तान के खिलाफ करना हुब्बुल वतनी का तकाजा है वहाँ पर। तो इसलिए ये रविश बदलनी होगी। सफ़र दोनों तरफ के लोग करते हैं इन चंद गद्दार सियासतदानों की वजह से। तो ये हरगिज़ और हरगिज़ ये ट्रेंड ख़त्म होना चाहिए। हमारे खित्ते के लोगों को अमन, शांति, मोहब्बत और उसके साथ साथ डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है कि अमन हो। और ये तासुब, तंग नज़री, ये कौम परस्ती वगैरह, ये तो जहर हैं, ये तो जहर हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ ये है कि कौम परस्ती की बजाय जो असल हदफ है हम सब का, जो हमसे जो चीज़ दूर तर होती चली गई हो हुई है गुज़श्ता चंद सदियों से, वो एक कॉन्सेप्ट है। वो कॉन्सेप्ट क्या है, वो मरकज़ क्या है, वो उम्मत की फलाह है, उम्मत के लिए सोच है, उम्मत को यकजा करने के लिए। जिस दिन इस खित्ते के मुसलमान जो हैं इस नुक्ते के ऊपर एग्री हो गए तो ना फिर कोई कुर्दिस्तान इशू रहेगा, ना कोई ड्यूरेलैंड इशू रहेगा, ना कोई और चीज़, बल्कि ये है कि एक बड़े मरकज के एक बड़े प्लेटफॉर्म पे जमा होके हम आगे जा सकते हैं। अदरवाइज आप सुनते रहेंगे वो आसफ वर्दक को, जनरल मुबीन को या शहसवार संगरवाल को, तो वो
तासुब से बाहर नहीं निकलेंगे। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो समझने से ताल्लुक़ रखती हैं, और मैं ये समझता हूँ कि वक्त आ रहा है, लोग रियलाइज, यानी नफ़रतों का नतीजा क्या निकला है, सफरिंग, सफरिंग ऑफ पीपल। जो जो लोग नफ़रत फैलाते हैं उनकी लिविंग देख लें, वो हामद करतई के दौर में देख लें, उनका भी यही नुक्ता था सियासत का कि एंटी पाकिस्तान सोच को प्रमोट किया जाए, और बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो देख लें। हुआ क्या कि वो इतना वहाँ अफ़गानिस्तान में पैसा आया, चंद जेबों में चला गया, करप्शन हुई, जिन लोगों ने नफ़रत फैलाई, जो कुछ किया, वो आज बाहर अमेरिका में अच्छी लग्जरी लाइफ गुजार रहे हैं, और जिन लोगों को इन्होंने यूज़ किया वो बेचारे जो हैं आज पानी और रोटी को तरस रहे हैं। और ये हाल जो है मतलब हमारे सियासत का है। क्यों ये जारी रहेगा ऐसे जब तक कि हम मरकज़ की तरफ वापस ना आए। मरकज़ हमारा उम्मत है, उम्मत की खुशहाली और तरक्की ही हर शय की ज़मानत है, हर किस्म की इंशाअल्लाह ताला। बहुत सारी और बातें हैं लेकिन यही बात जो है मकसद यही था कि बिल्कुल कोई ये सब झूठ है, मन घड़त बात है, इसके पीछे कोई सदाकत नहीं कि जनाब बादशाह जो था अफ़गानिस्तान का वो ड्यूरिंग लाइन पर साइन नहीं कर रहा था और उसकी जगह उसने साइन कर दिए साहबजादा अब्दुल लतीफ़ ने और उसको सजाए मौत दी की गई। इट्स रबिश, ये तो बिल्कुल झूठ बात बता रहे हैं, और ये झूठ को फ़रोग देना शैतानियत को फ़रोग देना है, और जहाँ शैतानियत का गलबा होगा वहाँ रहमानियत जो है वो फिर लोगों को उनके हाल पर छोड़ देती है।